फैक्ट नंबर 1, इंसान किसी भी जानवर को पालकर किसी प्रकार की ट्रेनिंग दे सकता है, लेकिन क्या आपको पता है कि सांप एक ऐसा जानवर है जिसको ट्रेनिंग नहीं दी जा सकती। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि कंगारू की आंखें बहुत ही तेज होती हैं, लेकिन हैरानी की बात यह है कि वह चलती फिरती ही चीजों को देख सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी कि एक बाज की आंखें बहुत ही तेज होती हैं, यह 5 किलोमीटर दूर से अपने शिकार को पहचान लेता है। फैक्ट नंबर 4, क्या आपको पता है कि सर्दियों में हिरन की आंखें नीली हो जाती हैं, जिससे उन्हें देखने में काफी ज्यादा मदद मिलती है। फैक्ट नंबर 5, दोस्तों आपको जानकर शायद यकीन ना हो, लेकिन यह सच है। एक किंग कोबरा में 500 मिलीग्राम जहर होता है, जिसके काटने से एक हाथी तक की मौत हो सकती है।